हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका स्वागत है मेरे चैनल हुसैन सद्दाम में। आज अपन जानेंगे सीओ कफ टोटल टेबलेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अपनी स्क्रीन में देख रहे हैं सीओ कफ टोटल, जो कि एबोनी कंपनी द्वारा बनाई जाती है। सीओ कफ टोटल, जिसके अपन कंपोजिशन की बात करें, इसके अंदर पैरासीटामोल, फिनाइलेफ्रिन, एचसीएल, गाइफेंसिन, एम्बुकोसोल, क्लोरेट्रिजिन डाई हाइड्रोक्लोराइड टेबलेट का कॉम्बिनेशन इसके अंदर होता है। दोस्तों, सीओ कफ टेबलेट का वर्क ये होता है जिसको बहती नाक, सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार या गले में खराश या कफ की प्रॉब्लम होती हो, उसमें ये वर्क करती है। दोस्तों, इसके अंदर पैरासीटामोल जो होता है, पैरासीटामोल का काम ये होता है कि ये दर्द और बुखार को कम करता है। और फिनाइलेफ्रिन जो कि एंटी एलर्जी फार्मूला है, जो कि गले में किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो, जो नाक बहती रहती है, उसको बंद करता है। गाइफेंसिन जो कि खांसी चलती है आपको, उसमें वर्क करता है। एम्बुकोसोल, एचसीएल, खांसी के साथ आपके कफ निकलता है, ये उसको कंट्रोल करता है। सेट्रिजिन डाई हाइड्रोक्लोराइड जो कि एक एंटी एलर्जी फार्मूला है, जो कि जुकाम में दी जाती है, जिसको लगातार छींक चलती रहती है, नाक में खुजली या इचिंग की प्रॉब्लम रहती है, उसमें ये वर्क करती है। इसकी डोसेज आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसको यूज़ कर सकते हैं। इसकी डोसेज की बात करें तो 2 से 3 गोली इसको पर डे लेना होता है, और आप अपने डॉक्टर से रिकमेंडेड के अनुसार इसको यूज़ करें। दोस्तों, ये टेबलेट आपको हर मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा है, प्लीज़ मेरे चैनल हुसैन सद्दाम को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बने बेल के आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे कि मैंने आने वाली नई लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। थैंक्स टू ऑल माय लवली फ्रेंड, सपोर्ट माय यूट्यूब चैनल हुसैन सद्दाम। इसकी एमआरपी की बात करें तो 100 रुपीज़ की एमआरपी होती है।